एक स्कूल से जुड़ी बात है, अगर थोड़ा वक्त हो तो सुन लेना। कि जिंदगी में भी पढ़ने लगी थी धूल, जब से उन पढ़ी किताबों में पढ़ रही थी धूल। कि जिंदगी में भी पढ़ने लगी थी धूल, जब से उन पढ़ी किताबों में पढ़ रही थी धूल। और स्कूल से बिछड़ने के बाद चैन की नींद आएगी, ऐसा सोचा था हमने, पर ये तो थी एक नासमझ बच्चे की भूल। वैसे स्कूल तो सिर्फ एक बहाना बन गया था, सिर्फ एक जरिया बन गया था हर रोज हर एक यार से मिलने का, हर रोज नई शरारतें करने का। पर आज भी यही लगता है ना कि वो वक्त जैसे वहीं थम क्यों नहीं गया, और क्यों हम अचानक इतने बड़े हो गए हैं कि उन सारी यादों को पलट कर देखने का हमारे पास अब समय तक नहीं रह गया। कि वो दिन वो मस्ती अब याद आ रही है, उस वक्त कोई गम नहीं था अब जिंदगी सता रही है। कि वो दिन वो मस्ती अब याद आ रही है, उस वक्त कोई गम नहीं था अब जिंदगी सता रही है। और हम स्कूल की जिंदगी की अहमियत ना समझ सके, सच कहूँ अब मास्टर की छड़ी भी याद आ रही है। हम क्लास में पीछे बैठा करते थे, लेकिन हर टीचर को हमारा नाम पता था। हमने कुछ तो ऐसा काम किया था, तुम आगे बैठकर किताबें चाटा करते थे, हम पीछे बैठकर मस्ती काटा करते थे। हमने स्कूल के उस पल को भरपूर जिया था। बहुत दिनों के बाद स्कूल के सामने से गुजरा तो स्कूल ने पूछा, मुझसे तो बहुत परेशान था, अब बता जिंदगी का इम्तिहान कैसे चल रहा है।